हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए मेरा पार्सल आ चुका है। ये मैंने मीशो से ऑर्डर किया था। यहाँ मैंने सर्विंग बाउल मंगाया है। खाना बनाने के बाद इस बाउल में खाने को हम अच्छे से परोस सकते हैं। ये देखिए मैं निकाल के दिखाती हूँ। ये 2 पीस सेट है और इसके साथ इसका ढक्कन भी है और ढक्कन में पकड़ने वाला भी है जो इसमें अभी लगाना है। मैं लगा के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए मैंने लगा दिया है। ये देखिए ये सर्विंग बाउल कितना अच्छा है। आप चाहे तो इसे ऑर्डर कर सकते हैं। ये मीशो पे लो प्राइस पे अवेलेबल है।